हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ उज़मा। आज मैं आप सभी को चिकन बर्रा की रेसिपी बताऊंगी। यहाँ मैंने 1.5 किलो चिकन ले लिया, जिसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और इसमें कट लगा लिया है सारे चिकन में। और ये मैंने कुछ हरी मिर्चें ले ली हैं और धनिया हरी ले ली है। इसको मिक्सर जार की सहायता से पीस लेंगे। मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ले ली थी, इसको मैंने कट कर ली है। इसको तेल में फ्राई करके गोल्डन करके निकाल लेंगे। यहाँ मेरी प्याज गोल्डन हो गई है, मैंने निकाल ली है। ये मैंने हरी मिर्च और धनिया का पेस्ट बनाया था, इसको निकाल लेंगे एक बाउल में। इसमें थोड़ा दही ऐड करेंगे। एक नींबू ले लिए, इसमें एक नींबू का रस डालेंगे। एक चम्मच नमक डालेंगे इसमें, 1 से 1.5 चम्मच टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ मैंने गरम मसाला ले लिया, गरम मसाले का पाउडर और 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। मेरी प्याज मैंने फ्राई करी थी, इसको क्रश कर डाल दूँगी इसमें। मसाले सारे मसाले इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। ये हमारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। इसमें हम चिकन को ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके 2 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। मेरे चिकन 2 घंटे हो चुके हैं, मैंने इसको फ्रिज से निकाल लिया। ये मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें बटर थोड़ा डालेंगे, थोड़ा घी डालेंगे, देसी घी, और चिकन को इसमें फ्राई करेंगे।